हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। हो आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मैं प्राची भटनागर आ चुकी हूँ एक नई वीडियो लेके। ये वीडियो मैंने बनाई है ओरिजिनल वीडियो को सर्चिंग से रिलेटेड। मतलब कि यूट्यूब पे हम बहुत सारी शॉर्ट्स देखते हैं, काफ़ी सारी शॉर्ट्स ऐसी हैं जहाँ पे आपको लगता होगा कि भाई ये ओरिजिनल साउंड नहीं है, इसका ओरिजिनल साउंड वीडियो अलग होगा या होते हैं। ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगी वो ओरिजिनल वॉइस की साउंड की वीडियो हम लोग कैसे देख सकते हैं। काफ़ी सारे चैनल गाइस ऐसे हैं जो अपना वीडियो बनाते हैं, लेकिन उनका रिमिक्स बना के दूसरे चैनल वाले जल्दी पॉपुलर हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि शायद उनकी एक्टिंग ज़्यादा बेटर है। ठीक है, तो आप लोग ऐसे जब भी शॉर्ट्स देख रहे हो, आपको लग रहा है कि वो ओरिजिनल शॉर्ट नहीं है, तो हमारे पास एक ऑप्शन होता है जिसपे क्लिक करके आप लोग देख सकते हो उस ओरिजिनल वॉइस की शॉर्ट को या उस ओरिजिनल चैनल के वीडियोस को। ठीक है, तो आइए इसके आगे मैं मेरी स्क्रीन मोबाइल की स्क्रीन शेयर करके आप लोगों को दिखाती हूँ। तो दोस्तों, आप लोग मेरी मोबाइल स्क्रीन देख सकते हो। कर लेते हैं यूट्यूब ओपन और हमें देखनी है कोई भी रिमिक्स वाली शॉर्ट्स। तो कर लेती हूँ मैं ये वाली शॉर्ट्स ओपन। गुरुजी, हमारे पति देव से आप बात कर लीजिए, बहुत दारू पीते हैं। तो ये जो शॉर्ट्स है, लड़की की वॉइस नहीं लग रही है। आप नीचे देखोगे वर्षा कवाले लिख के आ रहा है। कर लेते हैं यहाँ पे क्लिक। इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप देखोगे सबसे ऊपर ओरिजिनल शॉर्ट है और मैं आप कर रही हूँ इस शॉर्ट पे क्लिक। देव से आप बात कर लीजिए, बहुत दारू पीते हैं। तो दोस्तों, ये है हमारी ओरिजिनल शॉर्ट और आप देखोगे तो नीचे कितने सारे लोग हैं जिन्होंने इस ओरिजिनल शॉर्ट पे रिमिक्स बना रखा है और यही वाली वॉइस यूज़ करके एक्टिंग की है या अपनी शॉर्ट बनाई है। आप देखोगे तो कितने सारे लोगों ने 6,800 शॉर्ट्स हैं इस पे। ओपन कर लेते हैं, दिखा देती हूँ कि सेम ही वॉइस की सारी शॉर्ट्स हैं। हमारे पति गुरुजी हमारे गुरुजी। तो दोस्तों, इस तरीके से आप लोग भी ओरिजिनल वॉइस की शॉर्ट को वीडियो को सर्च कर सकते हो। आप चाहो तो यूज़ दिस साउंड करके रिमिक्स भी बना सकते हो। अच्छा, एक तरह की शॉर्ट और दिखा देती हूँ। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा देखा होगा फजीताबाजी की कॉमेडी वीडियो। ठीक है, तो उसका भी मैंने एग्जाम्पल अपने वॉच में रखा हुआ है, उसको ओपन करके भी दिखा देती हूँ। वो ओरिजिनल जो फजीताबाजी है उसका चैनल आज आपको दिखाती हूँ। ना मेरे हाथ की इतनी मोटी मोटी रोटियां होती हैं यार, अगर एक भी रोटी बच गई ना। तो सेम दोस्तों, नीचे ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं जहाँ पे ओरिजिनल वॉइस की वीडियो दिख रही है। ये रही हमारा ओरिजिनल वीडियो। JF बॉयज़ हैं जिन्होंने ये फजीताबाजी की वीडियो बनाई है और इसको लान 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 लान, अरे सुनते हो? मैं पहले से पीछे करके बात करेगा, मुझे इसे देख के घबराहट सी होती है। इसमें भी सेम है, बहुत सारे लोगों ने इसका रिमिक्स बना रखा है। लान लान लान, अरे सुनते हो? लान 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 लान, अरे सुनते हो? लान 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 लान, अरे सुनते हो? तो इस तरीके से सर्च करते हैं ओरिजिनल वीडियो। और अगर आप भी रिमिक्स बनाना चाहते हो तो इस टैब पे क्लिक कर सकते हो यूज़ दिस साउंड पे, और यूज़ दिस साउंड पे क्लिक करके आप भी इसी सेम वॉइस पे अपनी शॉर्ट रिकॉर्ड कर सकते हो। 14 सेकंड का आप देख सकते हो टाइम है। डायलॉग आपको इसमें वॉइस में आ जाएंगे, आपको सिर्फ एक्टिंग करनी है, आप रिमिक्स बना सकते हो। तो वीडियो कैसा लगा गाइस? वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। नमस्ते।